नमस्कार, जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं आपका दोस्त प्रांजल जायसवाल आज आपके सामने फिर एक नए औषधीय और चमत्कारी पौधा लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, जिसे हम संस्कृत में मूसाकर्णी और हिंदी में मूसाकर्णी कहते हैं। अंग्रेजी में इसे रेड्स ईयर के नाम से भी जाना जाता है। यह बहुवर्षीय शाक प्रयुक्त भूमि में फैलने वाली लता होती है। इसके प्रत्येक पर्व ग्रंथियों में मूल निकलकर जमीन में फैलते हैं। यह एकांतर, लंबे और चौड़े, अधिक वृत्ताकार, किनारों पर कटे हुए तथा गोलाकार होते हैं। इसके पुष्प छोटे पीतवर्णी होते हैं। इसके फल पिक्ष गहरे धूसर और भूरे वर्ण के 2.5 मिलीमीटर लंबे चिकने बीजे संयुक्त होते हैं। इसका पुष्पकाल लगभग सितंबर से दिसंबर तक रहता है। मूसाकर्णी के आयुर्वेदिक गुणधर्म। मूसाकर्णी कटु, तिक्त, कांस्य, शीत और गुरु, तीक्ष्ण, कफ, पित्त, शामक, शूल, पाचक और रसायन और सारक होता है। ये मूत्र दोष, आहार, ज्वर, कृमि, प्रमेह, मूत्र में जलन, उदर रोग, ग्रंथि, हृदय, कुष्ठ रोग, पांडु रोग, भकंदर, नेत्रशूल और विषनाशक होता है। बड़ी मूसाकर्णी मधुर, शीत, पारे को बांधने वाली होती है और नेत्र के लिए हितकारी व रसायन होती है। यह शूल, ज्वर, कृमि, वर्ण, मूस वृक्ष और हृदय विकार तथा मूत्र संबंधित सभी प्रकार के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। मूसाकर्णी के औषधीय प्रयोग। कर्ण रोगों में 1-2 बूंद मूसाकर्णी के पत्र का रस कानों में डालने से कर्ण रोग, कानों से पीप, मवात का आना, कान का दर्द ठीक हो जाता है। मुख रोग में मुंह के छाले होने पर मूसाकर्णी के पत्ते को चबाकर मुंह में थूकने से मुंह के छाले दूर हो जाते हैं। खांसी रोग में 10 ग्राम मूसाकर्णी के पंचांग को 200 मिली पानी में पकाकर छानकर 10 से 15 मिली मात्रा में पीने से खांसी में लाभ होता है। आंत में कृमि होने पर मूसाकर्णी के चूर्ण को जौ के आटे के साथ मिलाकर पूड़ी बनाकर कांजी के साथ सेवन करने से आंत के कीड़े मर जाते हैं। पेट के कीड़े मारने के लिए 5 मिली मूसाकर्णी के पत्र का स्वरस को पीने से उदर की कृमि का दूर हो जाता है। किसी को यदि अफरा हो तो मूसाकर्णी की जड़ को पानी में पीसकर पेट में लेप करने से लाभ होता है। मूत्र विकार की अगर समस्या है तो मूसाकर्णी को काली मिर्च के साथ पीसकर इसको पीने से मूत्र विकारों का शमन होता है। जिस किसी माता बहनों को गर्भ धारण करने में यदि समस्या आती हो तो मूसाकर्णी के मूल को पीसकर योनि में लगाने से गर्भ धारण करने में उत्पन्न होने वाली बाधा, योनिगत दोषों का शमन होता है। आम वात में पौधे को पीसकर लगाने से जोड़ों में होने वाले आम वात का दर्द में लाभ होता है। इसका उपयोग त्वचा रोगों में भी किया जाता है। यदि किसी को विसर्प है तो समभाग शैवाल, नरमूल, मूसाकर्णी और निर्गुंडी को पीसकर लेप करने से वात पित्त प्रधान विसर्प में लाभ होता है। मानस रोग में यदि किसी को मिर्गी की बीमारी है तो किसी को अपस्मार की रोग है तो मूसाकर्णी स्वरस को शंख पुष्पी, कुष्ठक और वाजकल्क के साथ विधिवत पकाते हुए घृत को 5 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से मिर्गी की बीमारी में लाभ होता है। इसके अलावा मूसाकर्णी का प्रयोग सूजन होने पर मूसाकर्णी की जड़ को पीसकर उसमें समभाग जौ का काढ़ा मिलाकर गुनगुना करके शोध युक्त स्थान पर लगाने से सूजन का शमन होता है। इसका एक
और चमत्कारिक प्रयोग यह है कि यदि किसी को चूहा ने काट लिया हो और चूहे का जब विष फैल रहा हो तो चूहे के दंत वाले स्थान पर मूसाकानी को पीस कर लगाने से इसका विष प्रभाव कम हो जाता है। इस सब को प्रयोग करने से पहले किसी चिकित्सक से इसे परामर्श जरूर लें। और इसी प्रकार के नए नए औषधीय पौधे के बारे में जानने के लिए हमारे YouTube चैनल CG प्रांजल 36 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने प्रियजनों को शेयर करें ताकि वो भी इसके जानकारी से फ़ायदा ले सके और अपने रोगों से मुक्ति पा सकें। धन्यवाद।